तोता और मैना के किस्से तो आपने बहुत सुने होंगे, पर क्या आपने तोता और कबूतर का किस्सा सुना है? आई एम श्योर यू मस्ट हैव heard the stories of parrot and myna. But here what you are seeing is parrot and pigeon. अक्सर क्या होता है यहाँ पे इस पैरट की जगह पे एक कौवा बैठा होता है, क्रो, और वो कुछ ना कुछ ऐसा आइटम ला रहा होता है, जैसे कुछ भी चूहा मार के ले आया, ये ले आया, तो वो अकेला ही यहाँ पे रहता है या ज़्यादा से ज़्यादा दो कौवे रहेंगे और आपस में ही लड़ेंगे। बट इनका ये नज़ारा देख के तो ये नीचे जो डॉगी भी लुट-पुट हो रहा था, नोटिस किया आपने? बट दिस डॉग सीम्स टू बी either suffering from heat because of high temperature